आज हम सीखेंगे एक प्राणायाम जो स्नोरिंग की समस्या में आपको बहुत अच्छे लाभ देगा। तो ये प्राणायाम है उद्गीत प्राणायाम, पर इसमें हम मुख का उपयोग नहीं करेंगे, मुख बंद रहेगा और जो हमिंग बी की जो साउंड है वो आप अपने नाक से उसको निकालते हैं। तो कैसे करेंगे देखो, बड़े आराम से आपने बैठ जाना है, पीठ सीधी रखनी है, दोनों हाथ घुटनों के साथ रखे, आंखें बंद की, श्वास अंदर की तरफ लिया और बहुत धीरे धीरे श्वास को नाक के माध्यम से और इस गुंजन के साथ, इस आवाज के साथ बाहर निकालना है। एक बारी में 5 मिनट इसका अभ्यास करना है। ऐसे 3 सेट करने हैं आपने। तो 15 मिनट का डेली मॉर्निंग का अभ्यास आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देगा।